الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سبعة في ظله يوم لا ظل إلا ظله أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأنذر المقبل المقرب عندك يوم القيامة. اس وقت تھوڑی گرمی محسوس ہو رہی ہے حالانکہ پنکھے بھی چل رہے ہیں اور عمارت بھی ماشاءاللہ چار پانچ منزلہ ہے, کھڑکیاں بھی کھلی ہیں, پنکھے بھی چل رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود گرمی کا احساس ہے ہم کو کہ گرمی لگ رہی ہے. اسی وجہ سے مجھے اس حدیث کی طرف ذہن گیا ہے. اس کا خلاصہ کیا ہے کہ ایک دن ایسا آنے والا ہے جس دن اولین و آخرین سارے کے سارے جمع ہوں گے, اور جمع بھی کس حال میں؟ فرمایا خفاتن, ننگے پیر, غراتن, ننگے بدن, غرلن, غیر مختون, بغیر کھانے کے. آفتاب بالکل قریب ہوگا, اب لاکھوں میل دور ہے آفتاب, اور ہمارے یہاں زیادہ گرمی نہیں ہوتی, سر زیادہ کم آنے جاتے ہیں, پھر بھی ایک گھنٹے ہم دھوپ میں کھڑے نہیں ہو سکتے. وہاں آفتاب بالکل قریب ہوگا, لوگ پسینے میں گرک ہوں گے. حدیث میں آتا ہے کسی کا پسینہ گھٹنے تک, ٹکنے تک, کسی کا گھٹنے تک, کسی کا ناف تک, کسی کی پسینے کی لگام لگی ہوگی, یہاں تک پسینہ ہوگا. اور کروٹ بدلنے کی گنجائش نہیں ہوگی. ہر انسان کو اتنی جگہ مل جائے گی کہ وہ اپنے قدم رکھ سکیں. یہاں کوئی ایک گھنٹہ بیٹھنا ہوتا ہے تو ہم بار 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 کروٹ بدلتے ہیں, وہاں قدم نہیں ہلا پائے گا. لا تزول قدم ابن آدم, ابن آدم, انسان کے قدم ہٹنے نہیں پائیں گے. حتی لا یسأل عن خمس, یہاں تک کہ پانچ چیزوں کے بارے میں سوال نہ ہو. اصل تو مجھے دوسری حدیث بیان کرنی ہے. وہ پانچ چیزیں کیا ہیں جو ہم میں سے ہر کسی کے پاس ہیں؟ سب سے اہم ترین چیز عن عمره, انسان کی عمر کے بارے میں, فیما افنا, کن کام میں اپنی عمر ختم کرتے. دیکھیے ہماری عمریں تیزی کے ساتھ گزرتی جا رہی ہے.
मेरी उम्र 60 के करीब होने को है, हिसाब देना। अल्लाह मेरे गुनाह माफ कर दे, अल्लाह मेरे गुनाह माफ कर, आपके गुनाहों को भी माफ कर। आपने किसी की उम्र 30 साल, 40 साल, 20 साल, 18 साल, और आइंदा कितनी होगी अल्लाह के इल्म में। मुझसे भी पूछा जाएगा, आपसे भी पूछेगा, उम्र ही, उम्र के बारे में, जिंदगी के बारे में, जितनी भी मिली हो। आम तौर पे हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आमार उम्मती मा बैन 60 इला 70, मेरी उम्मत की उम्रें उमूमन 60-70 के दरमियान होती उमूमन। कभी आदमी पहले ही जाता है, कभी 70 से आगे भी जाता है, लेकिन उमूमी हालत आपने बयान की। वो अन शबाब ही फीमा अबला, जवानी के बारे में, माशाल्लाह सब जवान है, अल्लाह इन जवानियों को दागदार होने से बचाए, दागदार होने से बचाए। बड़े खुश नसीब हैं, वल्लाह काबिल रश्क है वो नौजवान जो अपनी जवानी को दागदार होने से बचाए। अन शबाब ही फीमा अबला, और माल के बारे में दो सवाल, एक सवाल का मिन ऐनक तसब, कहां कहां से कमाया। अब तो दुनिया में भी जाना पड़ता है ना, जो ठीक मालदार लोग होते हैं उनको सरकार के सामने अपने आमद, अपनी आमद और अपने सर्फ, अपने खर्चे का हिसाब देना पड़ता है, नहीं देना पड़ता है। तो फी मिन ऐनक तसब, कहां से कमाया, वफीमा अनफक, खर्च कहां किया, हिसाब अल्लाह के साथ। दुनिया में चलता है कि ताजिर वगैरह लोग दो फाइलें रखते हैं, एक सरकार को दिखलाने के लिए और एक अपने हिसाब के लिए, यहां चलता है। लेकिन वहां जो फाइल बनती है वो कोई अकाउंटेंट हमारा नहीं बनाएगा, जो फाइल बनाने में माहिर होगा, जानता होगा कैसे इनकम टैक्स से बचा जाए। वहां फाइल बनाने का इंतजाम उधरी से, और फाइल वो बनाने हैं जिनकी शान अल्लाह ने खुद बयान की, ला याफसून अल्लाह मा अमराहुम, नाफरमानी बिल्कुल नहीं, व यफअलून मा युमरून, जिसका हुक्म दिया जा रहा है वो करते हैं। और ये जो फाइल बनाने वाले हैं मेरे दाएं बाएं बेटे, वल्लाह आपके दाएं बाएं बैठे, इनको हुक्म दिया गया है कि अपने मेरे बंदे, जिस बंदे के साथ तुम हो तुम उसकी फाइलें बनाओ, इसके सारे अमाल लिखो। तो वहां सब लिखा है, कहां से कमाया, कहां खर्च, वहां कोई दूसरी फाइल नहीं होगी। वह माजा अमील अभी मालिम, और जो जानता था उसके मुताबिक क्या अमल किया। ये तो जिमनन आ गया। तो अव्वलीन आखिरीन जमा होंगे, आफ्ता बिल्कुल करीब होगा, जमीन तप रही होगी, और किसी तरह का कोई साया नहीं सिवाय अल्लाह के साये की। उस साये की क्या शान होगी अल्लाह ही जानता है। अल्लाह मुझे भी आपको भी पूरी उम्मत को अता करे। तो क्या फरमाया, सबअतुन, 7 तरह के लोग, सबअतुन फी जिल्ली यौम ला जिल्ला इल्ला जिल्ला, 7 तरह के लोग अल्लाह के साये में, बाज कहते हैं अल्लाह के अर्श के साये में, और बाद ने कहा नहीं अल्लाह के साये में, उस साये की क्या शान होगी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सबअतुन फी जिल्ली यौम ला जिल्ला इल्ला जिल्ला, अल्लाह के साये में, यौमल्ला जिल्ला इल्ला जिल्ला, जिस दिन कोई साया नहीं होगा उस साये के अलावा। वो कौन खुशनसीब है, दुनिया में जब किसी को मुलाजमत दरकार होती है तो मुख्तलिफ महकमों में ऐलान होता है, असामियां मतलूब होती हैं भर्ती के लिए,
तो जो मुलाजमत का तालिब होता है वो हर महकमे में, अगर उसके अंदर वो सलाहियत है, वो हर महकमे में दरख्वास्त दे देता है कि किसी न किसी जगह हो सकता है नाम निकल आए, मेरा काम बन जाए। फिर बाजे ऐसे होते हैं सारे महकमे में दे दे, कहीं भी नहीं हुआ। और कोई ऐसा भी खुशनसीब होता है कि जहां जहां उसने दरख्वास्त दी हर जगह उसका नाम आया, वो अपनी पसंद के मुताबिक किसी एक शोबे को इख्तियार करता है। तो ऐसे यहां सात तरह के लोग, ईमान वाले बंदे को चाहिए कि इन सातों मौकों में से हर मौके की तलाश में रहे। पहला क्या है, इमामुन आदिल, आदिल बादशाह, आदिल बादशाह। अब जाहिर बात है बादशाह कोई बन तो हर कोई तो नहीं बनता, लेकिन नियत करने में इंसान को कोई परेशानी नहीं। एक आदमी बहुत कुछ करता है और दूसरा आदमी कुछ नहीं करता, बस नियत करता है, बाद मर्तबा दोनों का मर्तबा एक होता है। हदीस में चार तरह के लोग बयान किए गए, एक वो जिसको अल्लाह ने माल भी दिया और इल्म भी दिया, दूसरे को माल दिया इल्म नहीं दिया, तीसरे को इल्म दिया माल नहीं दिया, और चौथे को न इल्म दिया न माल दिया। वो तफसीली मजमून वहां है। एक वो जिसको अल्लाह ने इल्म भी दिया माल भी दिया, वह उस इल्म माल को इल्म के मुताबिक खूब खर्च कर रहा है, और दूसरे को इल्म दिया माल नहीं दिया। अब वो सोच रहा काश कि अगर मुझे भी माल होता मैं भी इसी तरह खर्च करता। फरमाया दोनों एक मर्तबे में। तो नियत करने में कौन सा मसला है कि इंसान ये नियत करे, अगर मैं कभी बादशाह बन गया, और बादशाह बनने के लिए जरूरी थोड़ा ही है कि किसी मुल्क का बादशाह बन जाए। और दूसरा शाबुन नशाफी इबादत रब्बे, समझ में माशाल्लाह नौजवानी ज्यादा है। शाबुन वो नौजवान, नशाफी इबादत रब्बे, जो जवान हो गया अल्लाह की इबादत में, बचपन से ही बालिग होने से पहले ही उसका जोक इबादत का जोक था, बंदगी का जोक था, गुनाह से बचने का जोक था, हमेशा अपने आप को गुनाहों से बचाने की फिक्र करता रहा। और अगर कभी खुदा नखास्ता गुनाह, फौरन तौबा, फौरन तौबा। इंसान गुनाह करते करते थकता नहीं, लेकिन तौबा करते करते थक जाता है। अभी हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह का कोई वाज पढ़ रहा था, उन्होंने एक बात कही, बात का कभी उल्टा मतलब निकाला जाता है वो निकाली है। वो कुरान पाक की आयत है, इन औलियाउहु इल्लल मुत्तकून, कि अल्लाह के दोस्त तो बस मुत्तकी ही हैं, गैर मुत्तकी अल्लाह का दोस्त। वो लंबा मजमून, उसमें एक बात यह लिखी कि लोग समझते हैं मुत्तकी होना मुश्किल है। फरमाया मुत्तकी हो रहना ऐसा है जैसे बावजू होना। मुत्तकी रहना कैसा है, जैसे बावजू रहना। आदमी ने वजू कर लिया, अब जब तक वो वजू है तो ये बावजू है, जो ही वजू टूटा फौर। इसमें है ला युहाफिज अलल वुजू इल्लल मुमिन, कि वजू की मुहाफजत और हमेशा बावजू रहना ये मोमिन की सिफत है। तो बावजू रहने का क्या मतलब है, थोड़ा ही कि जब बालिग हो गया अब उसने वुजू कर लिया, अब मौत तक उसी वुजू से रहेगा, इसको बावजू कहेंगे कि हमेशा बावजू है। बल्कि बावजू होने का मतलब क्या है, जब भी वुजू टूटा फौरन दोबारा वुजू किया। तो हकीम साहब ने लिखा है कि मुत्तकी रहना ऐसे जैसे बावजू रहना, कि बंदा कोशिश करे मेरा मुझसे गुना ना हो, मुझसे गुना ना हो, लेकिन बंदा बशर हो गया फौरन तौबा,
फौरन तौबा। शाबुन नशाफी इबादत रब्बी, वो नौजवान जो जवानी को पहुंचा और जवान हो गया, फी इबादत रब्बी, अपने रब की इबादत बंदगी में, हर तरह के गुनाहों से अपने आप को बचाने की फिक्र कोशिश करता रहा, जहां कोई गलती हो गई फौरन तौबा, फौरन तौबा। और ये खुश नसीब नौजवान अल्लाह ताला के अर्श के साये में होगा। अल्लाह मुझे भी आपको भी अपने अर्श का साया दे। और दूसरा रजुलुन, आजकल के माहौल के एतबार से रजुलुन दअतहु इमरअतुन ज़ातु मनसबिन व जमाल, वो मर्द जो भी बाले हो गए वो सब मर्द, आप माशाल्लाह इस मजमे के सब लोग जो हैं मर्द हैं, नाबालिग कोई नहीं। रजुलुन, एक वो मर्द दअतहु इमरअतुन ज़ातु मनसबिन व जमाल, जिसको बुराई की दावत दी, किसी अच्छे खानदान की खूबसूरत औरत ने, भाई के दोनों चीजें कशिश की हैं, ऊंचे खानदान की भी, उधर से क्या है खूबसूरत, कोई औरत खूबसूरत हो लेकिन बिल्कुल ऐसे खानदान की जिसको दुनिया एतबार से कोई हैसियत नहीं होती, तो किसी सलीम तबी फितरत आदमी का उधर मैलान नहीं होगा, कितनी भी खूबसूरत हो लेकिन खानदान उसका ऐसा है कि इस जैसे खानदान के बच्चे का कोई जोड़ नहीं, या खानदान तो अच्छा है लेकिन खूबसूरती नहीं है, उधर भी मैलान नहीं होगा। इसने हुजूर ने क्या फरमाया, रजुलुन वो मर्द अल्लाह के अर्श के साए में होगा, दअतहु इमरअतुन, जिसको दावत दी किसी औरत ने, और औरत भी कैसी, ज़ातु मनसबिन व जमाल, जो किसी अच्छे ऊंचे खानदान की खातून हो और उधर से खूबसूरत भी हो, उसने दावत दी लेकिन इसने उसकी दावत को कबूल करने के बजाय क्या कह दिया, ठुकरा दिया, और ये कहकर ठुकरा दिया इन्नी अखाफुल्लाह, मैलान तो है मुझे, इंसान है, इंसान का मैलान होता है, मर्द का मैलान औरत की तरफ, तो इसने मैलान का इनकार नहीं कर रहा है बल्कि क्या कह रहा है, इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूं, यानी उसकी दावत को ठुकरा दिया। फरमाया ये मर्द, ये नौजवान कल अल्लाह ताला के अर्श के साए में होगा। ये मकाम हासिल करने का मौका हर किसी के पास, क्योंकि बुराई की दावत देना ये दो तरह से होता है, एक है बुजुबानी काल और एक है बुजुबानी हाल। अब तो बुजुबानी काल भी जवानों को बुराई की दावतें मिल रही, और बुजुबानी हाल तो दावत आम है, जहां भी जाएंगे आपको बुराई की दावत बुजुबानी हाल मिल रही है। तफसील की जरूरत नहीं, आप माशाल्लाह समझदार लोग हैं। तो एक है कि कोई खूबसूरत लड़की अच्छे खानदान की पढ़ी लिखी और खूबसूरत तुमको बुराई की दावत दे जुबानी, और आपने जुबानी दावत ठुकरा दी ये कहकर इन्नी अखाफुल्लाह, ना मैं अल्लाह से डरता। एक है बुराई की दावत दी बुजुबानी हाल, क्या मतलब, यानी उसकी हयात, उसका पुरकशिश लिबास, उसकी खूबसूरती, ये खुद एक जवान को बुराई की दावत है जो हर जगह मिल रही है, तो उधर से बुजुबानी हाल बुराई की दावत मिली, इसने भी बुजुबानी हाल क्या कहा, इन्नी अखाफुल्लाह, जुबान से नहीं कहा बल्कि बुजुबानी हाल, क्या मतलब, फौरन निगाह झुका ली, फौरन चेहरा फेर लिया। पर ये खुश नसीब बंदा अल्लाह ताला के अर्श के साए में होगा। इसी तरह फरमाया रजुलान, दो ऐसे आदमी, तहाबा फिल्ला,
जो एक दूसरे से मोहब्बत रखते हैं अल्लाह के लिए। इज्तमा अलैहि व तफर्रका अलैहि, अल्लाह ही की मोहब्बत पर जमा हो गए और अल्लाह ही की मोहब्बत में जुदा हो गए। इसी तरह फरमाया, वो इंसान वो बंदा जिसने खर्च किया किसी जरूरतमंद की मदद की दाएं हाथ से इस तरह छुपाकर कि बाएं हाथ को भी पता नहीं चला, यानी बिल्कुल मुखफी तरीके से। तो मैं अर्ज कर रहा था यहां पंखे भी चल रहे हैं और थोड़े से लोग, इतना बहुत बड़ा मजमा तो नहीं, और थोड़ा फासले पर भी बैठे फासले से, लेकिन इसके बावजूद है गर्मी बर्दाश्त नहीं हो पा रही। तो वो दिन कितना लंबा होगा? कुरान ने इरशाद फरमाया, फी यौमिन कान मिक़दारुहू खम्सीन अल्फ सना, 50,000 साल। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। फरमाया फकैफ तत्तकून इन कफरतुम यौमन यजअलुल विल्दान शीबा, कैसे बच पाओगे अगर अल्लाह के साथ कुफ्र किया उस दिन, यौमन यजअलुल विल्दान शीबा, जो छोटे बच्चों को बूढ़ा बना देगा। ये तो सिर्फ एक दिन है हिसाब किताब के लिए। और कोई किसी के काम नहीं आएगा, एक दूसरे से भागेंगे। यौम फिरुल मरु मिन अखी, अपने भाई भाई से भागेगा। वह उम्मी ही व अभी, औलाद मां बाप से भागेगा। वह साहिबती ही व बनी, अब शौहर अपनी बीवी से भागेगा, अपनी औलाद से भागेगा। और वजह क्या? फरमाया लिकुल इम्रि मिन्हुम यौमइज़िन शअन युग़नी, हर एक पर एक ऐसा फिक्र सवार होगा, ऐसी मशगूली होगी, ऐसा गम होगा, युग़नी, जो उसको दूसरे से बेपरवाह करेगा। कि माँ बाप का क्या हो वो जाने, उनका काम जाने, औलाद का क्या हो वो जाने, बीवी का क्या हो वो जाने, बस नफसी नफसी का क्या होगा आलम होगा। फरमाया यौम ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैया, जिस दिन कोई भी किसी के भी कुछ भी काम नहीं आएगा। मैं कल भी किसी जगह बात कर रहा था मगरी के बाद कि दुनिया में घर का बड़ा अपने घर के तमाम अफराद के बारे में फिक्रमंद होता है कि मेरे घर का हर फर्द, मर्द तो मर्द, औरतें बेटियां भी माली एतबार से अपने पैरों पर खड़े हों। हालांकि दुनिया में मामला यह है, अगर घर के 10 अफराद में से एक बंदा माली एतबार से अपने पाँव पर खड़ा ही नहीं कमा रहा है, तो उसकी कमाई से 10 आदमियों का काम चलेगा नहीं चलेगा? चलेगा। लेकिन फिक्र क्या होती है, नहीं ठीक है हम 10 के 10 सब के सब अपने पाँव पर क्या हूं खड़े, 10 से 10 कमाने वाले। और आखिरत का मामला बड़ा खतरनाक है, अगर घर में 10 आदमी हैं, 9 ईमान और आमाल के एतबार से अपने पाँव पर खड़े हैं, ईमान है, नमाज है, रोजा है, तकवा है, शर्माया है, फिक्र आखरत है, अमर बिल मारूफ है, गुनाहों से बचना है, तौबा है, इस्तिग़फ़ार है, लेकिन घर का एक फर्द आमाल के एतबार से अपने पाँव पर खड़ा नहीं, ये 9 उस एक को बचा नहीं पाएंगे। यौम ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैया, जिस दिन कोई भी किसी के भी कुछ भी काम नहीं आएगा। वल अम्र यौम इज़िल्लिल्लाह, सारा का सारा इख्तियार एक अल्लाह को, वो तो अभी उसी को है, लेकिन उस दुनिया में इम्तिहान के लिए इंसानों को इख्तियार दिए जाते हैं वक्ती तौर पर, लेकिन वहां किसी तरह का कोई इख्तियार किसी को नहीं होगा। फरमाया
अल्लाह फरमाएगा लिमन अल मुल्क लियौम, आज किसकी सल्तनत है? दुनिया में तो बादशाह होते हैं वक्ती तौर पर, लेकिन उस दिन क्या अल्लाह लिमन अल मुल्क लियौम, किसकी बादशाह? फिर अल्लाह खुद ही फरमाएंगे लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, वाहिद कहार की बादशाह है। तो यहां की गर्मी से बचाव की हम बहुत फिक्र करते हैं, वहां की गर्मी से बचाव की फिक्र इससे ज्यादा जरूरी, इससे ज्यादा जरूरी। तो इसलिए नौजवान है, उससे गलतियां हो गई, बंदा बशर है, फौरन अल्लाह की बारगाह में पक्की सच्ची तौबा, अल्लाह से आइंदा वफादारी का अहद कि परवरदिगार हो गया मुझसे गुनाह, गलती हो गई, मैं नादिम हूं, शर्मिंदा हूं, मैं इरादा करता हूं आज के बाद आपकी नाफरमानी नहीं करूंगा, लेकिन रब्बा मैं कमजोर, मुझे अपने ऊपर भरोसा नहीं, एतमाद नहीं, आप ही मदद फरमाइए, आप ही मुझे गुनाहों से बचने में आसानी फरमाइए। और अगर अब तक कहीं दावत मिली हो बुजुबानी काल या बुजुबानी हाल, और हम उस दावत को ठुकराने में हमसे कोताही हुई हो, बस आज ये अहद करके ही निकले कि जब भी हमको दावत मिलेगी तो हम फौरन जहां जरूरत होगी तो बुजुबानी काल कहेंगे इन्नी अखाफुल्लाह, और बुजुबानी हाल हमेशा अपनी निगाहों को झुकाते हुए चलिए। तो दुनिया की जिंदगी बड़ी तेजी के साथ गुजरती जा रही है, पता नहीं कब बुलावा होगा। कल कोई वीडियो दिखला रहा था किसी जवान का, कहीं वो खड़े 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 के देख रहा, पता नहीं उसकी लड़की के क्या थी क्या नहीं थी, लेकिन बड़ा सबक है। फिर अचानक वो कुछ अपने से हटाने लगा तो अचानक गिरकर, पता नहीं कितनों ने देखी होगी, हमारे से एक जवान ने कहा क्या कहा, शायद उसको फरिश्ते नजर आ रहे हैं। वो तो जाहिर बात है जब आलम आखरत होता है मुनकशिफ मरने का वक्त, तो उस वक्त फरिश्ते भी नजर आते हैं। इसलिए वो एक ऐसा वक्त है अगर इंसान तौबा करना चाहेगा तो नहीं, इन्नल्लाह यकबल तौबत अल्अब्द मालम युगर्र, फरमाया वलैसत तौबा, नहीं है तौबा किसके लिए, लिल्लज़ीने अमलुन सय्यात, जो गुनाह पे गुनाह करते गए, वो कब तक करते रहे बगैर तौबा के चलते रहे, हत्ता इज़ा हज़र अहदहुमुल मौत, यहां तक कि मौत का वक्त आ पहुंचा और जिंदगी से बिल्कुल अब तो मरना ही मरना है, कहने लगा कौल इन्नी तौबतुल या अल्लाह अब मैंने तौबा किया, अल्लाह ने पहले फरमाया नहीं नहीं अब नहीं, अल्लाह फिर तौबा किसके लिए, फरमाया इन्नमत तौबतु अलल्लाह लिल्लज़ीन यामलूना सुअ बिजहाला, अल्लाह के जिम्मे तौबा कबूल करना उन लोगों के लिए है, यामलूना सुअ बिजहाला, जिनसे नादानी के सबब गुनाह हो गया, सुम्म यतूबूना मिन करीब, फिर फौरन तौबा, यतूबुल्लाहु अलैहिम, ये हैं वो लोग जिन पर अल्लाह तवज्जो फरमाता है और अल्लाह उनकी तौबा को क्या करता है, कबूल करता है। तो इसलिए तौबा के मामले को आजकल पर टालने की आदत बहुत बुरी आदत है। ईमान वाला वो है कि गुनाह हो गया अब ये बेचैन बेकरार है, उसको चैन ही नहीं आता तौबा किए बगैर, ईमान वाले की शान ये, और हर ईमान वाले की शान होती है जब तक वो गुनाहों में आगे बढ़ता, जब इंसान गुनाह करता गया करता गया करता गया, फिर एक मौका ऐसा आ जाता है अब वो वाली बेचैनी कायम नहीं रहती, ये बहुत खतरनाक हाल थी, जिसको मैं अपने अल्फाज में ताबीर किया करता हूं, एक है हसास गुनहगार और एक है बेहिस गुनहगार। हसास गुनहगार होने का मतलब क्या है कि उससे गलती हो गई बंदा बख, लेकिन उसको एहसास है
वो परेशान बेचैन हो गया, मुझसे हो क्या गया। और दूसरा है बेहिस गुनाहगार, कि गुनाह करते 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 अब उसको गुनाहों का एहसास ही दिल से निकल गया, अब उसको एहसास नहीं कि मैंने कोई जुर्म किया। ये बहुत खतरनाक हालत है कि गुनाह का एहसास ही है ना, वो कारवां के दिल से एहसास से जिया जाता रहा। क्या उससे पहले, उससे पहले वाला मिसरा क्या है, हाँ? हाय नाकामी मताए कारवां जाता रहा, कारवां के दिल से एहसास से जिया जाता रहा, यानी सामान भी लुट गया और साथ साथ ये लुटने का एहसास भी खत्म हो गया। ये बहुत खतरनाक मामला है। इसलिए मोमिन वो है जिसका एहसास बरकरार रहे। फरमाया इज़ा सर्रत का हसनतों का व साअत का सैयातों का फअंत मोमिन, जब तुमको तुम्हारी नेकी खुश कर दे और तुमको तुम्हारा गुनाह बेचैन कर दे, फअंत मोमिन, फिर ही तुम मोमिन। अगर खुदा न खास्ता दिल के अंदर से गुनाह का एहसास चला गया, ये बहुत खतरनाक हालत है। अब जहां भी इंसान पहुंचा हो, गलती हो गई हो, बार बार हो गई हो, अल्लाह की तरफ से तौबा का दरवाजा खुला है। हिम्मत करें, अल्लाह की तरफ से बड़ी मेहरबानी का मामला है। फरमाया कुल या इबादियल्लज़ीना असरफू, ऐ पैगंबर कहिए मेरे उन बंदों से जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया, मेरी नाफरमानियां कर करके। ऐ अल्लाह क्या कहूं आपके बंदों से, मेरे बंदों से कह दो ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह, मायूस मत हो जाओ मेरी रहमत से, कितने भी गुनाह हो गए हो पीछे, इन्नल्लाह यग़फिरुज़्ज़ुनूब जमीअ, अल्लाह सारा कुछ माफ कर देगा, घबराओ मत। इन्हें बंदे को तसल्ली दे रही है, हिम्मत दे रहे हैं, अगर तुमसे कितने भी गुनाह हो गए हो फौरन तौबा करो, और ये मत सोचो मेरे पास बहुत गुनाह है, अल्लाह की मग़फ़िरत तुम्हारे गुनाहों से बड़ी है, इन्नहु बहुत मग़फ़िरत फरमाने वाला है, फरमाने वाला है। इसका ये मतलब नहीं कि इंसानों को छूट दी जाए कि खूब गुनाह करो जब भी तौबा करोगे, नहीं, बल्कि जो गुनाह हो चुके हैं, अब इंसान बाज़ तो शर्मिंदा होता है, हिम्मत नहीं होती कि इतने गुनाहों के होते हुए मैं क्या तौबा करूं, अल्लाह तसल्ली दे, घबराने की बात, तो हो गया जो हो गया तौबा करो। इसलिए आगे क्या फरमाता है, अरे फरमाते हैं अल्लाह जल्ला शानू जल्ला जिक्रो अनीबु इला रब्बी को, वापस लौटो, हो गया जो हो गया वापस आओ अपने रब की तरफ, अनीबु इला रब्बी अस्लिमु लहू, और उसकी इताअत फरमा बरदारी इख्तियार करो, मिन कब्ल अन यातीकुमुल अज़ाब, और जल्दी करो लौटने में, इससे पहले कि अजाब आ जाए और तुमको उसका एहसास भी ना हो, अचानक आ जाए। इसलिए तौबा करने में ताखीर, अल्लाह ताला मुझे भी अता करे, अल्लाह के मरहले को आसान कर दे, ईमान कामिल पर खात्मा नसीब फरमाए, अल्लाह ताला कब्र की मंजिल को आसान कर दे, कब्र को हमारे लिए जन्नत के बागीचे बना दे, अल्लाह ताला हश्र के दिन अपने अर्श का साया अता करे, अल्लाह ताला वज़्न आमाल के वक्त हम सब की मदद फरमाए, हम सब का नाम आमाल अल्लाह ताला हमारे दाएं हाथ में अता करा दे, अल्लाह ताला पूरी सिरात पर साबित कदम रखे, अल्लाह ताला पैगंबर करीम अलैहिस्सलाम की शफाअत अता करे, अल्लाह ताला हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्त मुबारक से हौज कौसर का जाम अता करे, अल्लाह ताला जहन्नम की आग से मुझे भी आपको भी पूरी उम्मत को बचाए, और अल्लाह अपने फजल करम से मुझे भी आपको भी पूरी उम्मत को जन्नत अता करे, अल्लाह ताला सारी इंसानियत को अमन और सलामती का रास्ता दिखलाए, अमन और सलामती वाले रास्ते पे चलाए, अल्लाह ताला खौफ दहशत वाले माहौल का खात्मा फरमाए, अल्लाह ताला अमन और सलामती वाला माहौल अता फरमाए, सुभान अल्लाह व हमदी सुभान अल्लाह व हमदी।